वेलकम टू जीवन रक्षक स्टार। आज हम बात कर रहे हैं एक सदर कंपनी की दवा जिसका नाम है अक्सेर सुआल। सरबते अक्सेर सुआल के नाम से ये जानी जाती है और इसे सदर कंपनी बनाती है। ये 100 ml के पैक में आती है और इसकी कीमत 75 रुपया है। इसमें तरह तरह के और चुनिंदा जड़ी बूटियों से इसे तैयार की गई है और ये खांसी की बेहतर एक सिरप है। जिनको खांसी की शिकायत हो उसके लिए बड़ा ही बेहतर ये कार्य करती है। चाहे छोटे बच्चे का हो, बड़ों का हो, बूढ़ों का हो, ज्यादा उम्र दराज का हो, किसी का भी हो, ये खांसी की बेहतर एक दवा है। पुरानी सी पुरानी खांसी, जिनको नजला जुकाम खांसी की शिकायत हो, कुकुर खांसी हो, सूखी खांसी हो, कफ ना गिरता हो, खांसी से बेचैनी उनकी बढ़ती हो, ऐसे हालात में ये खांसी की बेहतर एक दवा है। इसका इस्तेमाल करें और फायदा उठाएं। इसके खाने का मिकदार इस तरह है, बच्चों को आधा चमची सुबह, आधा चमची शाम, और बड़ों को 1 चमची सुबह, 1 चमची शाम खिलाएं। बहुत बेहतर रिजल्ट देखने को मिलती है। धन्यवाद। Yeah.